السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. آمنت بالله صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم، عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال رسول الله عليه الصلاة والتسليم. محبوب الهي، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی زلیخا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتی ہے کہ میری زندگی میں جب کبھی مجھ پر کوئی مصیبت آتی یا مجھے کوئی حاجت پیش آتی، جب مجھے پریشانی لاحق ہوتی اور میں بے چین ہو جاتی، اس وقت اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں 500 مرتبہ درود پاک پڑھتا، اور پھر 500 بار درود پڑھ کر کے دعا کرتی اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں. حضرت بی بی زلیخا فرماتی ہے کہ اس درود پاک کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری دعا بھی قبول فرما لیتا، میری جو حاجت ہوتی اللہ اس حاجت کو پوری کر دیتا، اور میری پریشانی کو بھی اللہ تعالیٰ دور فرما دیتا. ہماری زندگی میں بے شمار ایسے مواقع پیش آتے ہیں جب ہمیں کوئی ضرورت ہوتی ہے، جب ہم پریشان حال ہوتے ہیں، جب ہم پر کوئی مصیبت ہوتی ہے. اگر ہماری زندگی میں ایسی پریشانی لاحق ہو جائے، ہمیں کسی تکلیف کا سامنا کرنا پڑ جائے اور ہم گھبرا جائیں، اس وقت ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے حضور کی بارگاہ میں 500 مرتبہ حضور قلب کے ساتھ دل لگا کر درود پاک پڑھیں، اور درود پاک پڑھ کر پھر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کریں. اللہ حبیب کریم علیہ السلام کی درود کی برکت سے ہماری دعائیں قبول فرما لیں، ہماری مصیبتیں دور فرما دیں، اور ہم پر آسانیاں فرما دیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت کی رحمت سے، حضور کی وسیلے سے، ضرور درود پاک کے فیضان سے ہماری مصیبتیں بھی دور ہوں گی، ہماری پریشانیاں بھی دور ہوں گی، اور ہم پر آسانیاں، رحمتیں اور برکتیں ہوں گی. یہ اپنی زندگی کا ایک خاص وظیفہ ہے، اس کو اپنا لیں. آج یہ اپنی اس محفل کو بابرکت بنانے کے لیے، بارگاہ قبولیت کے پہنچانے کے لیے نہایت ہی باادب ہو کر گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو چکا کر، نہایت ہی تعظیم و ادب کے ساتھ حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وكريمنا ونبينا ومولانا محمد
बारिक वसलम। हज़रत मोहतरम, हफ्तावारी इस्लाही बयान हर बुधवार को इस मस्जिद में मुनाकिद होता है। तसलसल के साथ इसका सिलसिला जारी है और जिस उनवान के तहत हमें आज कलाम करना है वो है इल्म और उलमा का मकाम। इस मौजू का आज चौथा दर्स है। आज भी बड़ी अहम और बहुत ही नायाब बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है। आपसे इतना गुजारिश है कि जो बातें आप सुने दिल के कानों के साथ सुने। मुकम्मल तौर से ये दर्स ये बयान आप समाप्त करें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में और आपकी ज़िंदगी के बाद जिसको हम कहते हैं मौत के बाद इल्म दीन के ये सुनहरे गुलदस्ते ज़रूर काम आएंगे। बड़े अहम बातें हैं जो आपकी खिदमत में आज पेश करने हम जा रहे हैं। अल्लाह पाक इस मुबारक मंजिल में हमारा आना यहाँ बैठना सुनना सुनाना सब अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हमें दुनिया में भी इसकी बरकतों से माला माल फरमाए और आखिरत में भी इसका फैजान अता फरमाए। बिला ताखीर आज हम गुफ्तगू शुरू करते हैं इस बात से कि तफसीर कबीर में इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह ताला ने एक हदीस पाक नकल करते हैं। वअल्लमा आदमल अस्माअ, सूरह बकरा की आयत नंबर 31, जिसका माने होता है कि अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए और आदम अलैहिस्सलाम वो हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 7 लाख ज़बानों का इल्म अता फरमाया था। 7 लाख ज़बानें किसको कहते हैं? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिली थी। ये आदम अलैहिस्सलाम की इल्म की शान है। तो जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के भी आका हैं और सारे कायनात के मालिक हैं, जो अल्लाह के महबूब हैं, बताएं अल्लाह पाक ने उन्हें कितना ज़्यादा इल्म के फैज़ान से मुस्तफ़ीज़ फरमाया था। इतना ज़्यादा इल्म अल्लाह ने हुज़ूर को अता फरमाया जिसका कोई शुमार ही नहीं और जिसको कोई हिसाब ही नहीं कर सकता था। तो इस आयत करीमा की तफसीर के तहत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह हदीस पाक लिखते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक सहाबी रसूल से महब गुफ्तगू थे, यानी आप सहाबी से कलाम कर रहे थे और यह वक़्त तकरीबन असर का था। इतने में हुज़ूर की खिदमत में जिब्रील अमीन हाजिर हुए अल्लाह का पैगाम लेकर और उन्होंने खबर दी कि या रसूलल्लाह ये जो सहाबी हैं जिससे आप गुफ्तगू फरमा रहे हैं इनकी उम्र इंतहाई मुख्तसर है, एक साथ इनकी ज़िंदगी का हिस्सा बाकी है, इसके बाद इनका इंतकाल हो जाएगा। हज़रत जिब्रील अमीन ने ये खबर हुज़ूर को अता फरमाई। अब मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा रहीम व करीम आका ने जब ये बात सुनी कि इस मेरे सहाबी की ज़िंदगी के चंद ही लम्हात बाकी हैं, उसके बाद इसका विसाल हो जाएगा, तो मेरे हुज़ूर की रहमत ने उस सहाबी को उसकी मौत के बारे में खबर दे दी। मेरे सहाबी अभी जिब्रील अमीन नाज़िल हुए और अल्लाह का पैगाम लेकर आए कि तुम्हारी ज़िंदगी का ये आखिरी दौर चलता है और एक ही साथ के बाद तुम्हारी ज़िंदगी का रिश्ता हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। जब हुज़ूर ने उन्हें खबर दी, अब ये कौन खबर दे रहा है? अल्लाह के महबूब ताज़दारे कायनात, ताज़दारे कायनात की ज़मीन व आसमान पलट सकते हैं, पहाड़ अपनी जगह से टल सकते हैं, लेकिन अल्लाह के महबूब के ज़बान अक़दस से निकले हुए कलिमात कभी बदल नहीं सकते। हुज़ूर ने खबर दी, सच्ची खबर दी, हक खबर दी। अब अगर आप बताएं ऐसे मौके पर कोई डॉक्टर अगर किसी मरीज़ को ये बता दे
कि तुम्हारा मर्ज बहुत ही ख़तरनाक है और चंद दिन के मेहमान हैं और बचने की कोई उम्मीद नहीं। डॉक्टर जवाब दे दिए कि मरीज़ की हालत क्या होती है और उसके बाद मरीज़ के घर वालों की जो कैफियत होती है उसका हिसाब हम सब कर सकते हैं। फिर तो मरीज़ क्या करता है, अगर किसी को खबर दे दी जाए कि तुम्हारी ज़िंदगी एक दिन बचा है तो इंसान क्या करेगा, कोशिश करेगा एक दिन में ला कुछ वसीयतें कर दें, अपने बच्चों के लिए कुछ पैगाम दे दें, कुछ कारोबार की सेटिंग कर दें ताकि हमारे जाने के बाद हमारे औलादों के लिए कोई परेशानी ना हो। यानी इंसान दुनिया की फिक्र करेगा, दुनिया के लिए तैयारी करने की, अपने बच्चों के बारे में फिक्रमंद होगा। हालांकि डॉक्टर अपने इल्म के मुताबिक तो कहता है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि डॉक्टर ने कह दिया कि तुम्हारी ज़िंदगी एक दिन है, चंद दिन है तो चंद ही दिन उसको ज़िंदगी रहे, ऐसा ज़रूरी नहीं। अल्लाह ताला चाहे तो बहुत दिन उसकी ज़िंदगी रहे, लेकिन अल्लाह के महबूब अगर फरमा दे कि तुम्हारी ज़िंदगी का एक लम्हा बाकी है, एक साथ बाकी है तो बात ख़त्म। सच्ची बात है, यकीनी और तकड़ी बात है। बहरहाल जब मेरे हुजूर ने फरमा दिया तो उस सहाबी का अंदाज क्या था, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, न कोई अपने घर बार को खबर दिया, न कोई अपने अहल आयाल को बुलाया कि चलो कोई प्रॉपर्टी है, कुछ ज़मीन जायदाद है उसको हम दुरुस्त कर दें या बच्चों में तकसीम कर दें, कुछ वसीयत कर दें, कुछ नहीं। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, अब अगर हमारी ज़िंदगी का एक लम्हा बाकी है, हमें इस आखिरी वक्त में कोई ऐसा अमल इरशाद फरमा दे जिसको मैं करके जन्नत का हकदार बन जाऊँ, कोई ऐसा अमल बता दीजिए कि मैं उसको इख्तियार करूँ और फिर जन्नत का हकदार बन जाऊँ। अब मेरे हुजूर ने क्या अमल फरमाया, ज़रा ये हो गया। उस वक़्त मेरे सरकार ने फरमाया इस तक, मेरे सहाबी इस आखिरी वक्त में तुम इल्मे दीन सीखने में लग जाओ, इल्मे दीन हासिल करने में मशगूल हो जाओ। इंसान इल्म क्यों हासिल करता है, अमल करने के लिए। अभी तो वो सहाबी जब तक इल्म हासिल करेंगे उनको अमल करने का मौका ही कम मिलेगा, उससे पहले तो वफात हो जाएगी। लेकिन मेरे आका करीम ने उन्हें फरमाया इस तबील बिताअल्लुम, इल्म सीखने में मशगूल हो जा। इस मौके पर हदीस के रावी कहते हैं कि अगर मेरे हुजूर के नज़दीक इल्म से बढ़कर कोई शय फजीलत वाली होती, मेरे आका अपने उस सहाबी को उसके आखिरी वक्त में उसी चीज़ का हुक्म रिसाल। पता ये चला कि मेरे हुजूर के नज़दीक इल्म से बढ़कर कोई शय और नहीं, क्योंकि मेरे आका फरमाते इन्नमा अना बुरिस्तु मुअल्लिमा, लोगों अल्लाह ने मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा। मुअल्लिम के माने होता इल्म सिखाने वाला, इल्म का दर्स देने वाला, इल्म का सबक पढ़ाने वाला। इसीलिए फरमाया कि सबसे ज़्यादा अफजल शय हुजूर के नज़दीक वो इल्म सीखना है, इसलिए मेरे आका ने अपने उस सहाबी को उसके आखिरी वक्त में इल्म सीखने का हुक्म दिया। इससे हुसूल इल्म की अहमियत बहुत ज़्यादा उजागर हो जाती है और हमें समझ पड़ जाता है कि इल्म दीन सीखना इंसान के लिए कितना ज़रूरी है। सैयद आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अश्शाख इमाम मोहम्मद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर्रहमान, इनकी खिदमत में सवाल हुआ कि हुजूर आप इरशाद फरमाएं कि दो चीज़ें, एक इल्म है दूसरा अमल, फरमाइए कि इल्म अफजल है या अमल अफजल, अफजल क्या है, दोनों चीज़ें हैं ना, इल्म और अमल क्या अफजल है। मेरे आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि अमल से इल्म बहुत दर्जा अफजल है, अमल से इल्म बहुत दर्जा अफजल है। चूंकि अगर किसी बंदे के पास अमल तो है इल्म नहीं है, उसका अमल करना कोई फायदा ना देगा, उसका अमल करना कोई फायदा ना देगा।
क्योंकि बगैर इल्म के अमल इंसान को नफा नहीं बल्कि उसको नुकसान देता है। और इसी वजह से हदीस पाक है ना, गालिबन इब्न माजा शरीफ की रिवायत है, मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा अपनी मस्जिद जिसको मस्जिद नबवी शरीफ कहा जाता है उसमें तशरीफ लाए। मेरे हुजूर जब मस्जिद में दाखिल हुए, सरकार ने देखा कि सहाबे कराम को उनके दो हलके लगे हैं और कुछ सहाबे कराम एक किनारे बैठ के कुरान की तिलावत कर रहे हैं, कुछ सहाबे कराम हलका लगा करके अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, कुछ सहाबे कराम ऐसे हैं जो अल्लाह से दुआ कर रहे हैं। उन्हीं में से मेरे आका ने देखा कि चंद सहाबे कराम ऐसे भी हैं जो बैठ करके ये तअल्लमूना व युअल्लमूना, जो इल्म सीख रहे हैं और दूसरों को सिखा रहे हैं, यानी दरस व तदरीस का इल्म दीन सीखने का हल्का लगा कर बैठे, ठीक है ना। अब चंद हल्के भी मेरे आका मस्जिद में आए, क्योंकि सहाबे कराम का शौक था, एक ज़ौक था इबादत करने का, तिलावत करने का, दुआ करने का, जिक्र करने का और इल्मे दीन सीखने का, ये शौक था, ज़ौक था। और अस्हाबे सुफ़ा जो सहाबा खास हर वक़्त दरे नबी पर पड़े रहते थे, उनका मशगला ये था इल्मे दीन सीखना और दूसरों को सिखाना, जिहाद करना, इल्म को आम करना, लोगों को नसीहतें करना, ये उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मंशूर बना दिया था। मेरे सरकार जब तशरीफ़ लाए मस्जिद में कदम रखा तो कुछ सहाबे कराम कुरान पढ़ रहे थे, कुछ सहाबे कराम दुआ कर रहे थे, कुछ लोग बैठ कर के जिक्र अस्कार कर रहे थे, कोई नमाज पढ़ रहे थे और कुछ लोग उन्हीं में से एक हल्का बनाकर कुछ इल्म सीखते और दूसरों को सिखाते, इल्म सीखते और दूसरों को सिखाते। मेरे सरकार जब दाखिल हुए तो इधर हल्का लगा है, उधर हल्का लगा है, उधर हल्का लगा है, सरकार सबके बीच में जाकर खड़े हो गए और मेरे आका देखकर मुस्कुरा रहे हैं, मेरे सहाबा कितने प्यारे हैं और इन्हें दीन का शौक कितना ज़्यादा, इबादत का शौक कितना ज़्यादा है, अल्लाह की बंदगी से, अल्लाह के जिक्र से, तिलावत कुरान से मोहब्बत कितनी ज़्यादा है। मेरे हुजूर सबको देख रहे हैं, इधर देखते हैं कुरान पढ़ने वाले, इधर देखते नमाज पढ़ने वाले, इधर देखते दुआ करने वाले, इधर देखते तस्बीह तहरीर करने वाले, उधर देखते जिक्र करने वाले। मेरे हुजूर की निगाह नबूवत पड़ी उन लोगों पर जो सिर्फ इल्मे दीन सीख रहे थे और सिखा रहे थे, न कुरान पढ़ रहे थे, न नमाज पढ़ रहे थे, न जिक्र कर रहे थे, न दुआ कर रहे थे। सरकार खड़े होकर के सबको देख रहे हैं। हदीस पाक में इब्न माजा शरीफ के मुकद्दमे में मेरे आका ने फरमाया फ़क़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल्लु अला खैर, ये जितने लोग हैं अपने अपने अमल में लगे हैं, सब भलाई पर कायम हैं, सब नेक काम में लगे हैं, सबका काम अच्छा है। हाउलाए नक़रतुन कुरान, ये लोग कुरान पढ़ रहे हैं, वयदउ अल्लाह, अल्लाह से दुआ भी कर रहे हैं, कई निशाह आता हूँ, अगर चाहे तो अल्लाह इन्हें दे, मैं निशा मना हूँ, अल्लाह चाहे तो ना दे। जो अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह की मर्जी है, चाहे दुआ कबूल करे या ना कबूल करे, लेकिन मेरे आका फरमाते हाउलाई ये तअल्लमूना, लेकिन ये लोग जो इल्मे दीन सीख रहे हैं, मेरे सरकार तशरीफ ले गए और उस हल्के में जा करके बैठ गए। किस हल्के में? जो इल्मे दीन सीख और सिखा गए। सरकार बैठ गए और बैठने के बाद फरमाया इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, लोगों अल्लाह ने मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा है, मेरा भी काम यही है जो ये लोग कर रहे हैं। वो क्या काम है? इल्मे दीन सिखाना, दीन की बातें लोगों को बताना। अल्लाह ने मुझे दुनिया में इसीलिए भेजा है ताकि मैं दीन की बातें, सुन्नत की बातें, शरीयत की बातें, अल्लाह के हकाम लोगों को सिखाऊं, लोगों को इल्मे दीन के जेवर से आरास्ता करूं। ये काम मेरा है, तो मैंने जो इन लोगों को पसंद किया
और मैंने इनके हलके में बैठना जो पसंद किया और इनके हलके को जीनत बख्शी है, इसकी वजह यह थी कुरान पढ़ने वाले भी अच्छे काम में लगे हैं, नमाज पढ़ने वाले भी अच्छे काम में लगे हैं, दुआ करने वाले भी अच्छे काम में लगे हैं, लेकिन ये लोग इनमे दीन सिखा रहे हैं, दर हकीकत ये मेरा काम कर रहे हैं, मेरा काम कर रहे हैं, लिहाजा ये हलका और ये लोग मुझे ज्यादा पसंद है, ज्यादा पसंद है। जो इल्मे दीन सिखाता है, लोगों को दीन की बातें बताता है, वाज़ो नसीहत करता है, दर हकीकत वो रसूलुल्लाह का काम करता है, रसूलुल्लाह उसको पसंद फरमाते हैं, अल्लाह के महबूब उसे अपनी कुर्बतों से नवाजते हैं। ये फैजान किसका है? इल्मे दीन का। बाकी नमाज पढ़ने वाले बेहतर है, लेकिन उससे बेहतर इल्म सीखने और सिखाने वाले, क्योंकि बंदा नमाज पढ़ेगा अगर सारी रात नमाज में पढ़ता रहे, उसका फैजान सिर्फ उसको मिलेगा, उसका समरा, उसका सवाब, उसकी बरकतें सिर्फ उसी नमाजी को मिलेगा। लेकिन एक शख्स है इल्म दीन सीख रहा और वो लोगों को नसीहत कर रहा, सिखा रहा। अब मिसाल के तौर पर आप मेरी मिसाल, मैं अपनी बात बताता हूँ, मैं आपको वाज कर रहा हूँ, हुजूर की हदीसें सिखा रहा हूँ, कुरान की आयतें पढ़कर बता रहा हूँ, इल्म दीन सिखा रहा हूँ ना, ये काम किसका है? ये अल्लाह के महबूब का काम है, ठीक है ना। अगर मैं जितना देर बैठकर आपको इल्म दीन सिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, वाज़ो नसीहत कर रहा हूँ, अगर इतनी देर में नमाज पढ़ लेता, 20-25-30-40-50 रकातें पढ़ डालता, लेकिन इतना देर बैठकर जो मैं नमाज पढ़ता या कुरान की तिलावत करता या अल्लाह का जिक्र करता या दुआ करता, उसका सवाब मिलता? उसका सवाब तन्हा मुझे मिलता, उसका फैज सिर्फ मुझे मिलता, आपको नहीं मिलता। अगर मैं एक घंटा बैठकर नमाज पढ़ूं, दुआ करूं, कुरान पढ़ूं, उसका सवरा, उसका नतीजा, उसका फैजान सिर्फ मेरी जात को होता, आपको कोई फायदा नहीं मिलता। लेकिन उतना देर बैठकर हम आपको जो दीन सिखा रहे हैं, आपको जो कुरान सिखा रहे हैं, आपको जो हुजूर की हदीसें बता रहे हैं, आपको जो इल्मे दीन के ज़ेवर से आरास्ता कर रहे हैं, इसका फैजान ये है कि हमें भी मिल रहा है, आपको भी मिल रहा है, हमें भी मिल रहा है और आपको भी मिल रहा है। इसी वजह से मेरे आका ने फरमाया कि आलिम की फजीलत आबिद पर ऐसे है जैसे कि 14वीं रात के चांद की फजीलत तमाम सितारों पर, तमाम सितारों पर है, सितारे निकले हैं उसी में, अगर 14वीं रात का चांद निकल आता है तो बताओ कितना जगमगाता, कितना चमकता है, कितना रोशन रहता है। फरमाया इसी तरह आलिम की फजीलत है, आलिम गोया कि 14वीं रात का चांद है और सारे आवाम और आबिद ये 14वीं रात के चांद नहीं बल्कि उसके सितारे हैं, ये खुद तो चमकते हैं लेकिन दूसरों को चमका नहीं सकते, और आलिम ऐसा है जो खुद चमकता है और दूसरों को भी चमकाता है। तो मेरे आका ने जो फरमाया कि ये लोग जो बैठ करके दीन सीख रहे हैं, दीन की बातें बता रहे हैं, दर हकीकत ये मेरा काम कर रहे हैं, इन्नमा अना बलिस्तु मुअल्लिमा, चूंकि अल्लाह ने मुझे यही मनसब देकर भेजा है। कौन सा मनसब? दीन की तालीम देना। तो उलमाए दीन जो अमल करते हैं, जो काम करते हैं, वो क्या, वो कौन सा काम करते हैं? वो हुजूर का काम करते हैं, हुजूर का काम करते हैं। इसी वजह से हुजूर का काम करने की वजह से उलमाए दीन हुजूर के खुलफा, हुजूर की जानशीन और हुजूर के नाइब कहलाते हैं। ऐसे तो मेरे आका ने फरमा दिया ना, इनका देखना मेरा देखना, इनका दीदार मेरा दीदार, इनसे मुसाफा करना मुझसे मुसाफा करना, इनकी खिदमत मेरी खिदमत, इनके पीछे नमाज पढ़ना मेरे पीछे नमाज पढ़ना, यूं तो नहीं फरमा दिया सरकार ने, बल्कि फरमाया चूंकि ये मेरा काम कर रहे हैं लिहाजा ये मेरे जानशीन और मेरे खलीफा। हज़रत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उलमाए किराम की मिसाल सितारों की तरह, जब चमकते हैं तो लोग उनसे राह पाते हैं और जब सितारे छुप जाते हैं तो अंधेरा हो जाता है, तारीकी आ जाती है तो लोग हैरानों परेशान रह जाते हैं। और आलिम की मौत इस्लाम का ऐसा रखना है जिसकी इस्लाह क़यामत तक मुमकिन ही नहीं है। समझ ले कि मौतुल आलिमी मौतुल आलम, बुजुर्गों का मकूला है, फरमाया एक आलिम की मौत पूरे आलम की मौत,
पूरे आलम की मौत है और आलिम की मौत ये ऐसा रखना है, यानी ऐसी ऐसा खला है कि फिर कयामत तक उसको भरना मुमकिन नहीं होता है। इसीलिए मेरे प्यारे, जब मेरे आका करीम ने दीन की इल्म दीन की फजीलतें बताई हैं, चाहिए कि हम उसको अपने जहन में बिठाएं। मैं ये दर्स इतना तवील क्यों कर रहा हूँ, इसके पीछे राज है, एक हिकमत है। इसकी वजह यह है कि जब तक हमारे दिल में किसी चीज़ की अहमियत नहीं होगी ना, तब तक हमें शौक नहीं पैदा हुआ उस चीज़ को रसूल का। आज हमें क्या कमाने के लिए कहना पड़ता है कि भाई तुम काम पे जाओ, जॉब करने जाओ, दुकान खोलने जाओ, हालांकि वहाँ मेहनत भी लगती है, सारा सारा दिन हमें टाइम देना पड़ता है, लेकिन हमें कहना नहीं पड़ता। हमें खुद फिक्र होती है कारोबार पे जाने की, जॉब पर जाने की, हमें फिक्र होती है दुकान खोलने की, बगैर किसी के कहे हम वक्त पर पहुँच जाते हैं और गैरहाजिरी नहीं करते हैं, नादा नहीं करते हैं, पाबंदी के साथ जाते हैं, पाबंदी के साथ दुकान खोलते हैं, जॉब करते हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि माल हासिल करने का जो एक शौक हमारे दिल में है, उसका एहसास हमारे दिल में है कि अगर हमारे पास माल ना होगा तो हम मोहताज हैं, पैसा ना होगा तो बच्चों को क्या खिलाएंगे, माँ बाप को कमा कर ला क्या ला कर देंगे, घर का खर्चा कैसे चलेगा, खाने पीने का इंतज़ाम कैसे होगा, ये फिक्र होती है हमारी ना, ये फिक्र, ये सोच, ये एहसास हमें बेदार करता है। दिन होता है हमें सुकून के साथ ये एहसास बैठने नहीं देता, बल्कि कारोबार के लिए जाने पर मजबूर कर देता। तो माल कमाने का एहसास है ना, तो हम बगैर कहे चले जाते हैं, बगैर किसी के बुलाए दुकान खोल देते हैं, बगैर किसी की दावत दिए हम पहुंच जाते हैं। क्यों? हमारे दिल में उसका एहसास है, उसकी अहमियत है। प्यारे, काश अगर इससे ज़्यादा हमारे दिल में अहमियत इल्म दीन के हुजूर का होता तो कितना बड़ा फैज मिलता, तो हमें भी कहना ना पड़ता, बारिश हो, ओले पड़े, सर्दी हो, गर्मी हो, कितना मजबूरी ही क्यों ना हो, फिर भी हम हर तरह से कोशिश करते और इल्म दीन के हुजूर के लिए आ जाते, लेकिन इसका एहसास चूँकि हमारे पास नहीं है। इल्म सीखना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। हज़रत बहलोल दाना रहमतुल्लाह ताला ने मजज़ूब बुज़ुर्ग है, आज के नहीं, हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला ने, उस दौर के बुज़ुर्ग बहलोल दाना रहमतुल्लाह ताला ने, सुनो इनकी कहानी। हज़रत बहलोल दाना फरमाते हैं कि मैं बसरा की गली से गुजर रहा था, गुजरते गुजरते एक मैदान पड़ा, मैंने देखा कि मैदान में चंद छोटे छोटे बच्चे हैं जो अखरोट और बादाम से खेल रहे हैं, अखरोट से और बादाम से खेल रहे हैं। अब बच्चे तो बच्चे होते हैं, उनका काम खेलना होता है, मस्त है खेल में। उन्हीं बच्चों में से एक बच्चे को हमने देखा कि जो उन बच्चों के साथ खेलने में मशगूल ना था, एक किनारे बैठा आंसू बहा रहा था, रो रहा था। हद बहलोल दाना फरमाते हैं मुझे बड़ा दुख हुआ, मुझे उस पर तरस आ गया, मैंने सोचा कि हो सकता है इस बच्चे के पास खेलने का कोई सामान नहीं, अखरोट और बादाम ही गरीब का बच्चा होगा, दूसरे लोगों के पास है, दूसरे बच्चों के पास वो खेल रहे हैं, इसके पास अखरोट बादाम नहीं होगा, ये बैठकर रोता होगा। फरमाते मैं उसके करीब गया, मैंने कहा बेटा क्या बात है, तू रो रहा है, क्या तेरे पास अखरोट और बादाम नहीं इसलिए रो रहा है, क्यों रो रहा है? उस बच्चे ने कहा, बहलोल दाना फरमाते हैं कि मैंने उस बच्चे से कहा कि अगर तू कहे मैं तुझे अखरोट बादाम लाकर दे दूँ, तू भी बच्चों के साथ खेले और खुशियाँ मनाए। बहलोल दाना फरमाते हैं कि मैंने जो ही ये कलाम उस बच्चे के साथ किया, उसने गुस्सा करते हुए मेरी तरफ देखा, गुस्सा करते हुए मेरी तरफ देखा और कहा, नादान इंसान, क्या हम खेलो कूद के लिए पैदा किए गए? कितनी प्यारी बात, एक छोटा सा बच्चा कहने लगा कि नादान, क्या हम अखरोट और बादाम खेलने के लिए पैदा किए गए? हमारे जिंदगी का मकसद खेल कूद है, लहवो लाइफ है, इसलिए पैदा किए गए? बहलोल दाना ने कहा, बेटे तो बड़ा अकलमंद मालूम होता है, अगर तेरी उम्र तो बड़ी छोटी है, तेरी उम्र तो खेलने वाले जैसी है, बच्चों खेलने वालों की है,
लेकिन तू तो आंसू बहा रहा है, क्यों रो रहा है, क्यों रो रहा है? उस बच्चे ने कहा, बहलोल दाना, खेलने कूदने के लिए नहीं बल्कि इल्म और अमल के लिए पैदा किए गए। क्या फरमाया उसने? इल्म और अमल, दो चीज फरमाया उस बच्चे ने। बहलोल दाना, सुनो सुनो, इस दुनिया की जिंदगी में ये खेल कूद है, यहाँ काम आ रहा है, यहाँ बड़ा मजा आ रहा है, इससे बड़ा लुत्फ हो रहा है, लेकिन ये खेल कूद आखिरत की जिंदगी में नुकसान दे साबित होगा और आखिरत की जिंदगी में मरने के बाद ये लहव व लعب नहीं बल्कि हमारा इल्म और अमल के ही काम आने वाला। जो हमने सीखा है, जो हमने सिखाया है, जो हमने अमल किया है, उसने कहा आखिरत में यही काम आने वाला है और हम इसीलिए पैदा किए गए, इल्म हासिल करने के लिए और उस इल्म पर अमल करने के लिए। उस बच्चे ने नसीहत की, हजरत बहलोल दाना कहते हैं कि जब मैंने उसकी ये नसीहतें सुनी मेरा दिल बेकरार हो गया। इतना छोटा बच्चा और इतनी बड़ी बात कह गया। आज तो बड़ों को शौर नहीं होता है, उन्हें अपनी जिंदगी का मंजूर पता नहीं है, बड़ों को अपनी जिंदगी का मकसद, उनको होश ही नहीं है कि हम आए किस लिए थे, कर क्या रहे हैं, जाना किधर है, बस लगे हैं दिन और रात लहू लعب में, खेल कूद में। कभी गेम ले लिया वो खेलना शुरू कर दिया, कभी लूडो खेलना शुरू कर दिया, कभी पबजी खेलना शुरू कर दिया, कभी गाने सुनना शुरू कर दिया, कभी फिल्में ड्रामे देखना शुरू कर दिया, कभी गैर औरतों से बातें करना शुरू कर दिया, कभी ये बस करना शुरू कर दिया, बस जो चाहा करना शुरू कर दिया। होश ही नहीं है हम इस दुनिया में आए थे किस लिए, कर क्या रहे हैं, जाना किधर है। आए हैं इल्म अमल के लिए, करना है इल्म अमल का काम, जाना है आखिरत में और इल्म अमल साथ लेकर जाना। बहलोल दाना कहते हैं, मेरे बेटे तूने बड़ी बात कह दी, उम्र तेरी छोटी है, तू बड़ा अक्लमंद मालूम होता है, जरा मुझे कुछ और नसीहत कर। हालांकि बहलोल दाना खुद बहुत बड़े वली हैं और इमाम आजम अबू हनीफा करोड़ों हनफियों के इमाम, इमाम आजम ताबई बुजुर्ग हैं, कितने बड़े आलिम हैं। बहलोल दाना इनके भी उस्ताद हैं, बहलोल दाना तरीकत में इमाम आजम के उस्ताद हैं। इमाम आजम बहलोल दाना के पास जाकर इल्मी मार्फत हासिल किया करते, उनकी सहबत में बैठ करके अल्लाह की पहचान ये हासिल किया करते, इतने बड़े बड़ी होकर। कहते हैं, बेटे जरा कुछ और नसीहत कर। उस बच्चे ने कहा, बहलोल दाना याद रख, ये दुनिया की जिंदगी धोखे का सामान है, कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया तुझे धोखे में डाल दे और फिर बेड़ा गर्क हो जाए, आखिरत की तैयारी से, आखिरत की याद से गाफिल हो जाए। लिहाजा हर वक्त बहलोल दाना इस बात की कोशिश में रहना कि दुनिया नहीं आखिरत संवारना, आखिरत बनाना, और आखिरत बनाने के लिए तुम्हें इल्म की जरूरत पेश आएगी और अमल की जरूरत पेश आएगी। उस छोटे से बच्चे ने दो जुमले में हमें समझा दिया जिंदगी का मकसद क्या है। प्यारे, हमें चाहिए जिस कदर हमें दुनिया के हुसूल की तमन्ना है, जिस कदर माल हासिल करने की फिक्र है, जिस कदर दुनिया की राहतें आसानियां इन चीजों को पाने की तमन्ना है और इनकी तरफ पे हम दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, इधर उधर भटक रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक 12-12 घंटे लगा दे रहे हैं, ओवर टाइम भी लगा दे रहे हैं। काश ये करे, दुनिया की जरूरत है, तरबुल हलाल फरीजतुन मिन बाद फरीजा, हलाल रोजी भी कमाना एक फर्ज के बाद अहम फर्ज है, लेकिन सारा वक्त सारी ताकत सारा जोर दुनिया ही के हुजूर के लिए लगा देंगे तो प्यारे आखिरत का हासिल करेंगे, आखिरत का हासिल करेंगी। जरा ये बताओ, हर कोई गौर करे, मैं भी गौर करता हूँ, आप भी गौर करें, हमें दुनिया में कितना दिन रहना है? आज हमारी उम्र कितनी हो गई? उम्र से बरकत खत्म हो गई है ना,
उम्र से बरकत खत्म हो गई है, बहुत मुश्किल से 50-60 बरस निकल जाती थी, गरीबत 70 बरस बहुत मुश्किल, 100 बरस पाना तो मुहाल हो गया है, वरना बहुत सारी अक्सर मौतें जवानी की हालत में गुजरती है। इंसान जवानी में गुजर जाता है, मुश्किल से बुढ़ापा आता है अगर, तो बस 50 बरस 60 बरस हो बस। अब हम कैलकुलेट करें, अंदाजा लगाएं, अगर हमारी उम्र 60 बरस है तो इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। अगर है 60 बरस दी है ताले, हमारी उम्र कितनी हो गई, हम में से किसी उम्र 20 साल 25 साल 30 साल 40 साल 45 साल 50 साल किसी की होगी, इतना गुजर गए, बाकी कितनी रहे, आधी से ज्यादा जिंदगी का हम हिस्सा गुजार चुके हैं, बाकी कितनी 30 बरस 40 बरस बहुत हो गई, इतना बाकी हो। अब जरा गौर करें, हमें 40 बरस मसलन अगर हमारे जिंदगी का बाकी है, 40 बरस हमें इस दुनिया में रहना है, इस 40 बरस के खातिर हम क्या कर रहे हैं, हम सुबह से लेकर शाम रोजाना इस 40 बरस के हुसूल के लिए इसको बेहतर बनाने के लिए लगा रहे हैं। अब आप गौर करें, यहाँ पर 40 बरस यहाँ रहना है, उसके बाद जिस दिन हमारी आंख बंद हो जाएगी यानी हमारी मौत आ जाएगी, उस दिन से लेकर के कयामत आने तक बताओ कब्र में कितना दिन रहना है, 40 बरस 50 बरस 60 बरस नहीं, हजारों बरस रहना है उस कब्र की जिंदगी में, हजारों बरस रहना है इस दुनिया में। 40 बरस रहने के लिए हम सारी ताकत लगाकर बैठे हैं, सारा वक्त इस 40 बरस बेहतर बनाने के लिए लगा दे रहे हैं। जिस जगह जा करके जो अंधेरी कब्र है, हजारों बरस रहना है उसको बनाने के लिए हम कितना वक्त लगा रहे हैं। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया है, नसीहतें दी है, मेरे प्यारे अकलमंद वही है जितना अरसा दुनिया में रहना है उतना दुनिया के लिए काम करे, और जितना अरसा कब्र आखिरत में रहना है उतना वक्त कब्र आखिरत के लिए लगाए, ये नसीहतें दी। ज्यादा वक्त हमें वहां रहना है, कहां, कब्र में, उसके बाद कब्र से जब उठेंगे तो महशर का एक दिन 50,000 बरस के का होगा, दुश्वार गुजार दिन होगा, सिर्फ एक दिन का ये आलम है, ना जाने कितने याम होंगे वहां। बताओ प्यारे, 40-30 बरस की जिंदगी बेहतर बनाने के लिए, फ्यूचर अच्छा बन जाए सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक बस एक ही धुन है, दुनिया हासिल हो जाए, ऐशो राहत मिल जाए, माल असबाब मिल जाए और दुनिया बेहतर हो जाए, इसी के लिए इल्म हासिल करते हैं, लेकिन दुनिया का इल्म हासिल करते हैं इस 30-40 बरस को बेहतर बनाने के लिए, सुबह से लेकर शाम तक लगे हैं, शाम से लेकर सुबह तक लगे हैं, लेकिन जो कब्र की जिंदगी है, आखिरत की जिंदगी है, जहां 30 नहीं 40 बरस नहीं, हजारों बरस गुजारना है, हम क्या उसके लिए कैद नहीं देंगे, उस जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए वक्त नहीं देंगे। वो जिंदगी बेहतर कैसे बनेगी, उस जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए पहली शर्त इल्म हासिल करना है, पहली शर्त क्या है, इल्म हासिल करना, और दूसरी शर्त यह है उस इल्म पर अमल करना, ये दो चीज है। मैं इस दर्स को इतना तवील इसीलिए कर रहा हूं, काश हम आपके जहर में इल्म दीन की तलब की प्यास पैदा हो जाए, आपके दिल में हम ये बात बिठाने में कामयाब हो जाते कि बारे दुनिया की दौलत कमाने से ज्यादा इल्म की दौलत कमाना जरूरी है, इल्म की दौलत दुनिया का फ्यूचर और दुनिया का मुस्तकबिल रोशन करने से ज्यादा कब्र आखिरत का फ्यूचर इसको रोशन करने की जरूरत है, इसको रोशन करने की जरूरत है। दुनिया का मुस्तकबिल जो रोशन होता है वो दुनिया की तालीम से, इसीलिए दुनिया की तालीम हासिल की जाती है ना, इंसान 15-15, 20-25 बरस तक पढ़ाई करता, दुनिया में स्कूल कॉलेज की डिग्रियां लेता है, किसके लिए, यही 30-40 बरस को रोशन करने के, इसी 30-40 बरस की जो जिंदगी है ना, इसी को बेहतर करने के लिए 20 20 25
बरस का निशान लगा देता है, पढ़ते पढ़ते लगा देता है। अगर चलो कामयाब हो गया, 30 बरस उसका रोशनी हो गया, उसको कामयाबी मिल गई, कोई मंसब मिल गया, आला डिग्री मिल गई, आला तालीम मिल गई, चलो हो गया कामयाब, कितना दिन कामयाबी रहेगी? जितना दिन जिंदगी रहेगी। 30 बरस हो तो 30 बरस कामयाब रहो, 40 बरस जिंदगी है तो 40 बरस तुम्हारा रोशन है, ये मुस्तकबिल रोशन है। लेकिन आप अपने दिल से पूछो कि 40 बरस जब दिन खत्म होंगे ना, जब कब्र की जिंदगी शुरू होगी, बताओ फिर उस वक्त हमारा मुस्तकबिल किधर जाएगा, उस वक्त रोशनी कहां से आएगी? जब हमारी कब्र की जिंदगी शुरू होगी, हमारी हश्र की जिंदगी शुरू होगी, हमारी आखिरत की जिंदगी शुरू होगी, उस वक्त गौर करें। दुनिया की तालीम हासिल करने वालों, बड़ी बड़ी डिग्रियां जमा करने वालों, दुनिया के मुस्तकबिल के रोशन की फिक्र करने वालों, जिस दिन ये दुनिया की जिंदगी खत्म होगी, तुम्हारा मुस्तकबिल तारीख होगा, कब्र की जिंदगी शुरू होगी, बताओ तुम्हारी कब्र कैसे रोशन होगी? तुमने उस कब्र के लिए क्या अमल किया है, कैसी रोशनी दी है, क्या रोशनी पहुंचाई है? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, क्योंकि वो कब्र का जो मुस्तकबिल रोशन होता, वो दीन के इल्म और उस पर अमल करने से रोशन होता, उसके लिए हमने टाइम ना दिया। हफ्ता में एक दिन का मौका मिलता था, चलो दीन सीख ले, एक घंटा बैठकर किसी आलिम दीन की महफिल में कुछ तो सीख ले अपनी कब्र को, कि मुस्तकबिल को रोशन करने, लेकिन नहीं टाइम दिया हमने, नहीं टाइम दिया। उस वक्त हाय अफसोस, हाय अफसोस, हाय अफसोस, अफसोस करने से क्या होता है, क्या होता है? उस वक्त हाथ बनने से कुछ ना होगा। आज वक्त है प्यारे, अपने आप को इल्म और अमल के लिए तैयार करने, इसके लिए जरूरी है और माए दीन से मोहब्बत और शौक रखें, पैदा करें और माए दीन की कुर्बत में बैठे और माए दीन से दोस्ती करें, इनसे मोहब्बत करें और माए हक की मदरसे अटेंड करें। अगर अपनी असल मुस्तकबिल को और असल जो फ्यूचर है तुम्हारा आखिरत का, उसको रोशन करना चाहते हो और चाहते हो कि हमारे दुनिया का फ्यूचर रोशन हो गया है, आखिरत भी रोशन हो जाए, तो तुम्हें इल्म, इल्म कौन सा इल्म? दीन का इल्म, मुस्तफा की विरासत वाला इल्म, हुजूर की नूरानियत वाला इल्म, उस इल्म के हुसूल की खातिर कर जाना है और फिर उस पर अमल करने की कोशिश करते रहना है। आज का दर्स यहीं पर मौकूफ करता हूँ, वक्त भी हो गया, आइंदा जो दर्स होगा उसमें भी यही टॉपिक पर 5वां पार्ट इल्म और उलमा का मकाम, इस उनवान से पार्ट नंबर 5 इंशाअल्लाह बयान करेंगे, बहुत सारी बातें।